बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान दुनिया के कार्बन इमिशन में 1% से भी कम हिस्सा रखता है, जबकि सबसे बड़ी कीमत भी हम ही अदा कर रहे हैं। 2022 के सैलाब ने 3 करोड़ से ज्यादा लोगों को बेघर कर दिया था और अब फिर 2025 के सैलाब ने लाखों इंसानों की जिंदगियां उजाड़ दी। हिमालय के ग्लेशियर्स बड़ी तेजी से मेल्ट हो रहे हैं और हर साल फ्लड का खतरा बढ़ता जा रहा है। गर्मी, पानी की कमी और हीट वेव्स ने किसानों का गुजारा मुश्किल बना दिया है और मुल्क की मईशत को पीछे धकेल दिया है। ये सब तबाही पाकिस्तान ने क्रिएट नहीं की, इसके असली जिम्मेदार पूरी दुनिया है और इसका सबसे बड़ा शिकार पाकिस्तान है।